Hey guys, today I'm in Mathura, India, checking out the brand new PNC Neurotherapy Bone Setting Center. They're having a free therapy camp for their opening. Let us see what it's all about. First, they start with my stomach, gentle pressure, rhythmic movement, then my feet, activating pressure points. And finally, the head. This part was interesting. They tried to rotate my neck to make it click. I was a bit nervous, but it actually felt kind of relieving. The therapy worked fast but very focused. आपको ट्रीटमेंट लेके अभी कैसा लग रहा है? हाँ, क्या क्या प्रॉब्लम था वो बताइए ज़रा आप मेरे दर्शकों को। मुझे बहुत अच्छा लगा है और मेरे पैर में अब ट्रीटमेंट किया है तो आराम मिला है। मैं आया था हाँ। और मेरे घुटने में दर्द था और ट्रीटमेंट होने के बाद में मेरा दर्द खत्म हो गया है। People here seem to really believe in the treatment. Some even come far away. और ये पैर जाते चलने में ऐसे होता है रुक की जाते। हमारे सामने एक बुजुर्ग जी आए हैं, इनकी कमर में दर्द है, पेट में है और पैरों के तलवे में बहुत दर्द रहता है। इनको डायग्नोस करते हैं और देखते हैं कि इनको क्या प्रॉब्लम है। खुश करके भेजवा भी याद है। ये घोटू में काम छो जाता था और एक कमर में किसी या किसी का दर्द में सो रहे पहले। अच्छा, तो वैसे काम छो जाता है। तो अभी आपने ट्रीटमेंट लेने के बाद अच्छा लग रहा है आपको? देखो अभी तो पता पड़ेगी अभी जा फिलहाल है और एकदम छोड़ पड़ता है बाद दुख धीरे धीरे बढ़ता है और धीरे धीरे निकलता है। आज के बाद तो आपको आज लेके कैसा लगा? अच्छा लगा आपको? अच्छा लगा था, मेहनत कर रहे हैं। आप दूसरे किसी को रेकमेंड करोगे कि? देखो हम और अदर और आपका भी करेंगे कि भाई जगह बहुत अच्छी है, बहुत मेहनत करते हैं। इलाज की बात है। That was a wild experience. Simple, natural, and honestly kind of refreshing. Thanks to PNC Neurotherapy for free session today. If you're ever in Mathura and want to try something different, definitely check them out.